नमस्कार दोस्तो, स्वागते आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चेनल में और दोस्तो आज की इस वीडियो में एक उन महत्रपूर्ण जानकरी के साथ हम एक बार फेरा जी रहें आप लोगों की सेवा में दोस्तो, अक्सर बहुत से व्यक्तियों का ये क्योशन होता है कि ऐसा क्या खाया जाए जिससे की तोचा का रंग निखरे तोचा पे गलो आए तो दोस्तो, ऐसी कुछ खादिय पतार्त जरूर होते हैं और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि इस चैनल में हम आपके लिए ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारिया लेकर आते रहते हैं दोस्तो, वेसे तो तोचा का रंग भगवान की देन होता है लेकिन कई बार चेरे पर जो काला पन या फिर सावला पन होता है वो आनुआशी कारणो, बढ़ते प्रोडूशन, मेलेनिन के कम या ज़्यादा होने से बढ़ जाता है ऐसे में अक्सर लोगों का सपना अपने रंग को गोरा करने का होता है गोरा होने के लिए जरूरी नहीं कि महंगी क्रीम या ट्रेटमेंट का ही प्रियोग किया जाए बलकि आप अपने खान पाओं में कुछ चीजों का बदलाओ करके भी गोरा रंग पा सकते हैं दोस्तों जिसमें भरपूर मातरा में एंटी ओक्सिडेंट, विटामिन और मिनरल्स मोजूद हो ऐसे खाद्यपदार नियमित रूप से इनका सेवन करने से निश्चित रूप से ही आप अपनी तोचा को कुछ शेड्स तक गोरा कर सकते हैं आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे खाद्यपदार्तों के बारे में बताने जा रहे हैं जिने खाने से शरीर का रंग जो होता है तोचा का जो रंग होता है वो गोरा होता है क्योंकि ऐसे खाद्यपदार्त मेलानीन का उत्पादन कम करते हैं जो की तुचा में glow और fairness को बढ़ाने में काफी सायग होता है तो चलिए जानते हैं ऐसी कौन-कौन सी चीजे है तो दोस्तो इस लिष्ट में सबसे पहले नंबर पर आती है डार्क चोकलेट जी हाँ अगर आपको डार्क चोकलेट पसंद है तो यह गोरा होने का सबसे अच्छा नुस्का इसे कह सकते हैं माना जाता है कि रोजाना एक से दो डार्क चोकलेट के टुकडे खाने से रंग साफ होता है दर असल डार्क चोकलेट में पाए जाने वाले पॉलिफिनोल्स और फ्लेवनोयट जो की बहुत अच्छे एंटी ओक्सिडेंट होते हैं तोचा को गोरा करने में काफी आपकी लिए मददगार साबित होते हैं दोस्तो दूसरे नंबर पर आता है सोया बिन सोया बिन में पाए जाने वाला आईसोफ फ्लोविन के कारण सोया बिन में एंटी एजिंग के गुंड पाये जाते हैं जो तोचा की प्रोबलम को फ्री रखने में मददगार होते हैं कई अध्यनों के अनुसार नियमित रूप से सोया बिन का सेवन करने से आप साफ तोचा पा सकते हैं और तोचा का रंग गोरा कर सकते हैं इसके अलावा दोस्तों ये तो सभी लोग जानते हैं कि निब्बू आपकी तोचा को प्रोब्लम फ्री बनाने के लिए कितना अच्छा होता है लेकिन निब्बू का सेवन करने से रंग भी गोरा होता है जी हाँ इसके बारे में बहुत कम लोगों को पता है दरसल निब्बू में इसकीन वाइटनिंग गुण पाये जाते हैं यह चेरे का काला पन दाग दब्बे हटाने के लिए बहुत ही अच्छा उप्शन होता है चेरे का रंग को गोरा करने के लिए रोजाना सुबह शाम और हो सके तो दूपेर में भी निब्बू के रस में शेहद मिला कर पी है इससे आपको इसकीन को गोरा करने में सारे गुण इसमें सम्मिलित होते हैं इसके अलावा दोस्तों अगले नंबर पर आती है हरी और पीले रंग की सबजीयां जी हाँ वेसे तो कोई भी सबजीयों आपकी पाया गया कि लाल ओल पेरे रंग की सबजी और फल जैसे की आम, टमाटर, गाजर, कद्दू इन सभी को खाने से तोचा की सेहत सुधरती है और रंग में भी सुधार आता है इसके अलावा दोस्तों अगली चीज आती है नारियल पानी जी हाँ ये तो मानी होई बात है कि न दरसल नारियल पानी में ऐसे बहुत से पोशकतत होते हैं जो आपका रंग निखारने और चेरे का काला पन दूर करने के लिए काफी अच्छे होते हैं इसलिए अपनी डाइट में दिन में एक बार रोजाना नारियल पानी जरूर पीए ऐसा करने से आपका रंग साफ होना चुरू हो जाएगा इसके अलावा दोस्तों आप गाजर का भी इस्तमाल कर सकते हैं जी हां काली तोचा से परिशान लोग गोरा होने के लिए कई उपाई करते हैं ऐसे में गाजर से आपको बहुत मदद मिल सकती है गोरी स्किन के लिए गाजर खाना बहुत ही जरूरी है इ चेरा गोरा होने लगता है नियमित रूप से पालक की सबजी या फिर पालक का जूस पीने से रंग को गोरा करने में बहुत साहता मिलती है इससे काली तोचा भी कुछी दिनों में गोरी दिखाई देने लगती है और बात करते हैं दोस्तों आखरी चीच की जो की है स्ट्रो आपके सहत के लिए अच्छी होती है उसी तरह से इसे खाने से आपके साउली तोचा भी गोरी हो जाती है दोस्तो इस ट्रोबेरी में पाए जाने वाले एंटी अक्सिडेंट और विटामिन एंजिंग को रोकने के साथ ही आपके रंग को साफ करने में बहुत ही जादा होते हैं तो दोस्तो ये थी वो कुछ खाद्यपदार जिनको खाने से तोचा के रंग में बदलावाता है और तोचा का रंग धीरे धीरे गोरा होने लगता है तो दोस्तो ये थी हमारी आज की जानकरी आप सभी लोगों के लिए उमीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आईगी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जोड़ दमाए धनिवाद दोस्तो